अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हम जा रहे हैं बर्ड्स मार्केट। आवाज़ यहाँ पर थोड़ा सा आ रही है। मंग रहा यू बर्ड्स मार्केट था और वल्दा के बतास्ता नोटा गुरु कना का समूली जल समूह अस्तल तास्तर वीडियो शेयर करूँ। अगर कुछ ले लिया कुछ खरीद लिया तो फिर आपके साथ वीडियो शेयर करते हैं, लेकिन हम जा रहे हैं आपके साथ वीडियो शेयर करें। ठीक है, अल्लाह लो बर्ड। ये देखिए कितने खूबसूरत बर्ड। हाँ हाँ बस बिल्कुल सही है कम यार। तो फाइनली दोस्तों मदनी सा यही सर। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मार्केट चली हूँ, मैं मार्केट में बढ़ जाओ दोस्तों, मैं दोस्तों स्थाई हूँ तो समरा वसल पसंद से भाई। हाँ सर वाइट डॉग। तो ये हम ले आए हैं दामुंगरा वस्ती। तो दोस्तों हम होते हैं बात इधर पुछते में बात करेंगे। दाबूद दे की प्रीत दे के दाव है हसन देवर को लाओ ना दाबूद की प्रीत हो फिलहाल व्यापार तो बिजली का कुछ सही था हसन। हाँ बिजली की पूरा कीमत चला वाला रिकॉर्डिंग ठीक था ना। हाँ तो ये देखो दोस्तों वीडियो तो दिखा आसान कैसे पसंद आए तुम्हें? हाँ बहुत ज़्यादा सूरत है। हाँ ये देखो आवाम में घूम सही है। तो ये दोस्तों देखो ये हम ले आए माशाल्लाह से, इसे रखो संभाल ठीक है। तो फाइनली हम ले लें जो खूबसूरत है ये देखो माशाल्लाह से प्यारे प्यारे डॉग। ये फटे हैं अभी छोटे छोटे हैं, अभी आंखें इसकी लाल है। तो आसान दिखा रहे हो ना, इसमें सही नज़र आए। इस तरफ लाओ, इस तरफ आ जाओ। तो ये हम ले आए माशाल्लाह से। ये तो अभी छोटे हैं, इनको फिर बॉक्स वगैरह लगवाएंगे और ये उसमें अंडे वगैरह देगी। और ये है हम किसान कह दें कि मेरे हो गए। किसान तुम्हें पसंद है? किसान वो इदा जमा खोखी दी और इदा जमा शुए दमू होता गुड़े वायु और नूर जब के होता डॉग्स पता नहीं क्या कहते हैं। अभी ये देखो खा रहे हैं हवा शवा खा कर, अभी फिर उसके थोड़े से डरे हुए हैं। ये देखो ये भी
पानी वगैरह पिएंगे तो हल्के हो जाएंगे। Anche io 2 ronde, dopo devo giusto che mi guardo.